अब जो लोग कोविड अफेक्टेड हैं या जिनको सिक्रीशंस हैं, वो सिक्रीशंस हमने कैसे निकालने हैं, उसके लिए हम हफिंग एंड कफिंग टेक्निक आपको डेमोस्ट्रेट कर रहे हैं, जो कि डॉक्टर सुधा भी करके दिखाएंगे जी। दोनों हाथ ऐसे फिस्ट बना के जहां ये हमारी रिब्स खत्म हो रही है वहां लगा लिए हमने। एल्बोज हमारी नीचे हैं। अब हम ब्रीथ करते हुए एल्बोज को ऊपर लेके जाएंगे, हाँ, और छोड़ेंगे जब तो फोर्सफुली हा साउंड करके नीचे लाएंगे। गुड। ये हमारी हफिंग टेक्निक हो गई। इसके बाद हमने कफिंग करनी है। जब हम कफिंग और हफिंग करेंगे तो इसमें से फ्लेम निकलेगा, हमने निकालना है, ठीक है। इस प्रैक्टिस को हमने स्टीम लेने के बाद करना है, तो अच्छे से जो है सिक्रीशन लूज होके निकल आए हमारे लंग्स से।